नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, खांसी गले का रोग है जो छाती में जमा कफ, फेफड़ों, सांस की नली और गले में इन्फेक्शन के कारण होता है। छाती और सांस से संबंधित कोई भी रोग हो, खांसी की शिकायत होना आम बात है। आमतौर पर खांसी दो तरीके की होती है, एक बलगम वाली खांसी जिसे हम कफ वाली खांसी भी कहते हैं और दूसरी सूखी खांसी। बच्चों की खांसी हो या बड़ों की पुरानी खांसी हो, आयुर्वेदिक नुस्खे से खांसी का उपचार किया जा सकता है। आज हम आपको कुछ खास घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं जिनकी सहायता से आप सूखी और कफ वाली खांसी को दूर कर सकते हैं। दोस्तों, काली खांसी का देसी इलाज के लिए 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच पान का रस मिलाकर शहद या गुड़ उसमें डाल दें। अब इस मिश्रण को गुनगुनाकर इसका सेवन करें। कुछ ही मिनटों में आपकी खांसी आना बंद हो जाएगी। वहीं सूखी खांसी को ठीक करने के लिए 1/4 चम्मच दालचीनी पाउडर आधा चम्मच शहद में मिलाकर उसका सेवन करें। निश्चित तौर पर आपकी सूखी खांसी आपसे दूर भाग जाएगी। शहद के साथ गर्म दूध सूखी खांसी के कारण हो रहे सीने में दर्द और निरंतर खांसी को कम कर सकता है। साथ ही इसे सोने से पहले हर दिन पिए। पानी के 1 कप में 2 से 3 लहसुन की लौंग उबाल लें और 1 चम्मच अजवाइन मिलाएं। इसके तापमान को शाम और फिर कुछ शहद की बूंदें मिलाकर इसे पी लीजिए। इससे निश्चित तौर पर आपकी खांसी आपको अलविदा कह देगी। दोस्तों, अगर आपको ये खास जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।